Hello guys, welcome back to the stream, and we are going to stream live now. A glance. Let's see how it goes, guys. With that, I'm just gonna go ahead and join the clan stream here to stream this out, and let's see how many people are gonna join. The room has been created, and I'm in the room waiting for everyone to get started. While everyone is trying to send requests, let's see how many people gonna join this scrim. So I'm gonna send out a request to my clan, but let's see how many people are gonna join the scrim. In the meanwhile, I think we'll have to wait for some time while this room gets full. We see a lot of people joining slowly. Let's send request to a few of them. Alright guys, I hope you can hear me well. If not, please go ahead and comment out. So Manoj, I see your comment. I'm not gonna play this match because I have to stream this out, and this is for a different clan altogether. They requested me to stream their daily scrims, so I'm not gonna play. I'm gonna stream this live. Alright guys, I see people joining, and we saw a custom match today where NRX team got so let's see. I'm gonna reply back anyways. Alright, let's invite a few folks who are interested in playing custom matches. Rogue Boy, all right, so we see a few clans have joined. RV clan has joined, XF has joined, and Cap team has also joined. TN is live as well. So Brain is one of the teams which normally participates in custom matches, and UG team is also there. So while all of them are joining, let's wait for a few minutes more before this scrim gets started. I'm gonna try and invite a few people who might be interested to play. Let's see. Sometimes you can see, guys, there are some glitches in this game. Where you don't see a friend list, so that happens sometime. But anyways,
So let's see the formation, guys, while everybody is joining. I'm just gonna scroll through and see how many teams have joined this match yet. UGS Sura's team, Brains team, has joined. DC's team has already joined as well. We see a mix of few people in slot number 25. So Cap team has already here, and SBD team has also joined as well. Rogue is also joining. So few minutes to go, guys, for the stream to start, for the match to start. Entertainment, guys, you'll see how these teams. Anyways, if you've not already subscribed to this page, please go ahead and hit that like or share button, guys. I'm gonna share the stream in the chat as well. Hold on a second. If you guys are live and if you want to join, you can join that directly. But anyways, we're waiting for a few more people to join. So here is the custom rooms link, which I'm gonna paste it out. So here is the live stream invite. I'm just gonna paste it in the comments, guys. If you want to join, you can join using this link. It's already live. Waiting for a few more minutes. Let's have a look which team has joined. I see Cap has already joined. There is a mixed match of a few people in slot number 4. V team has joined on slot number 9. RNR is on 10. And we'll see. DC's team is still yet to join, but seems like Brain's team has joined on slot number 23. Seems like a lot of people joining now. 63 out of match is going to start at 7:30. That's right, 1 or 2 minutes late than 7:30. But let's see how many people are yet to join.
I see a lot of messages flying over. But let's see. Still yet to go live. We wanna go ahead and quickly check those comments. All right. और गाइस आप देख सकते हैं कितनी सारी टीम ज्वाइन कर चुकी है अभी फिलहाल. वेट कर रहे हैं हम काफी लोगों का. आई गेस 7:32 को मे बी रूम स्टार्ट हो जाएगा बिकॉज कुछ लोग हैं जो लेट ज्वाइन कर रहे हैं गाइस. वी कैन स्टिल सी रूम इज गेटिंग फिल्ड विथ फ्यू पीपल. सो लेट्स सी हाउ इट गोज गाइस. और आप देख सकते हैं 84 बंदे हो चुके हैं गाइस. यहाँ पे देखने मिल रहा है ऑलरेडी कि 84 बंदे हैं जो ज्वाइन हो चुके हैं. सो हम वेट कर रहे हैं कुछ और लोगों के ज्वाइन करने का. लेट्स सी और कौन ज्वाइन होता है यहाँ पे. सो यहाँ पे देखते हैं फिर से दोबारा गाइस कि कौन सी टीम्स आई है आज. काफी टीम्स को हम जानते हैं ऑलरेडी क्योंकि कस्टम मैचेस खेलती है. काफी टीम्स पार्टिसिपेट करती है टूर्नामेंट्स में. और आप देख सकते हैं कि ब्रायन की टीम जो है, यूजी की टीम जो है, एक साथ क्लब हुई है यहाँ पे. लेकिन दोनों ही टीम कस्टम्स खेलती है गाइस. आप देख रहे हैं टीआर की टीम जो है स्लॉट नंबर 25 पे, वो भी कस्टम खेलते हैं. एचएलएक्स की टीम जो है वो भी कस्टम खेलते हैं. और टीम नंबर 18 जो वी क्लैन है वो भी कस्टम खेलते हैं गाइस. इसी के साथ टीम नंबर 17 पे फिक्स के तीन बंदे दिख रहे हैं हमें. और टीम नंबर 11 पे यूएनएम स्क्वाड की क्लान भी आ चुकी है. योलो के एक बंदे दिख रहे हैं नंबर 12 पे. आरएक्सआर की टीम भी है. और इसी के साथ मैच स्टार्ट हो गया है गाइस. सो देखते हैं क्या होता है इस मैच में गाइस. लेट्स सी. और यहां पे देखने मिल रही है गाइस ऑलमोस्ट आई गेस 25 टीम्स. 86 बंदे आ चुके हैं इस कस्टम लॉबी में 25 टीम्स के साथ. आप देख रहे हो कि ऑलमोस्ट सारी ही टीम्स में चार चार बंदे हैं एक्सेप्ट अ फ्यू टीम जहां पे देखने मिल रही है. 22 पे जो है गाइस तीन बंदे ज्वाइन हुए हैं और 24 पे भी तीन बंदे हैं. और इसी के साथ हम लेंगे रूट. देखते हैं कैसे जाता है. बट एनीवेज यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैच जो है स्टार्ट हो चुका है गाइस. और ये जो फ्लाइट का राउट है ये स्की टाउन से गुजरते हुए सर्कस की तरफ जा रहा है. यहाँ पे हमें देखने मिल सकता है ब्लैक मार्केट सैनिटेरियम फार्म और न्यूक्लियर प्लांट में ज्यादा ही बंदे लैंड करते हुए. मे भी कुछ एरियल भी जा सकते हैं क्योंकि एरियल पहुंच सकते हैं अगर एयरबॉर्न हो तो. बट डॉक पे देखने मिल सकता है गाइस. डाउनटाउन पे मिल सकता है फाइट. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं गाइस, आप देख रहे हो मैप में कि कितनी सारी टीम जो है स्प्रेड आउट हो चुकी है. काफी सारी टीम जो है ऑलरेडी उतर चुकी है. और हम इसका नजारा लेते हुए देखेंगे कि कौन सी जो दो टीम्स है एक साथ उतरती है ताकि क्लोज रेंज की फाइट हमें देखने मिल सकती है. न्यूक्लियर प्लांट पे गाइस जो टीम वन है वो लैंड कर चुकी है. और यहाँ पे पता नहीं गाइस बंदा जो है मे बी डिस्कनेक्टेड हो गया है. बट आइए देखते हैं. डीसी ड्रेडवुड जो है वो अभी न्यूक्लियर प्लांट पे उतर चुके हैं. यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको चार टीम्स देखने मिल रही है गाइस. तो स्टार्टिंग में हो सकता है कि कुछ एक्शन देखने मिल जाए. बट इसी के साथ डीसी टीम के एक बंदे जो है हमें दिख रहा है कि डिस्कनेक्टेड हो गए. मे बी गेम क्रैश हो गया. बट एक बंदे जो है बाइक लेके निकल गए हैं आउटपोस्ट की तरफ. और आउटपोस्ट पे मुझे लग रहा है कोई नहीं है अभी. तो आइए दूसरी टीम्स की ओर बढ़ते हैं. टीम नंबर 10 लगता है ऑलरेडी फाइट शुरू हो चुकी है. टीम नंबर 10 के एक बंदे डाउन हो चुके हैं. तो इसी के साथ देखते हैं आरएक्सआर के दो बंदे डाउन हो गए हैं गाइस. ले लिया है आरएक्सआर के बंदों ने चॉपर. यहाँ पे हो सकता है इनका सैंडविच गाइस. तो आपको देखने मिल रहा है कि काफी ही
इजीली इन्होंने आरएक्सआर के दो बंदों को तो नॉक कर दिया था, बट मैनेज कर लिया है डॉक टैक पिकअप करने के लिए। बट आइए, लग रहा है टीम वन और टेन में हो सकती है फाइट, तो टीम वन की तरफ देखते हैं हम क्या होता है। और यहाँ पे देखने मिल रहा है आपको टीम वन ने ले लिया फाइट टीम थर्टीन के साथ स्लाइड करते हुए, बट बच नहीं पाए। शॉटगन है बाबू भैया, कोई आसान नहीं कि ऐसे ही बच जाओगे। तो क्लोज रेंज में शॉटगन काफी नर्फ करने के बाद गाइस काफी अच्छा, फिर भी डैमेज दे रहे, तो काफी लोग शॉटगन उठा रहे क्लोज रेंज में स्टिल। बट बहुत ही बढ़िया डीसी ड्रेडवुड यहाँ पे किल सिक्योर करते हुए, और देखते हैं गाइस, लग रहा है यहाँ पे क्लोज रेंज फाइट होने वाली है। एयरबन जो है ले लिया, और डीसी ड्रेड जो है नॉक हो चुके हैं एयरबन लेते ही। बहुत ही गलत निर्णय था वो एयरबॉन लेने का गाइस, क्योंकि जॉम्बीज भी थे आसपास और देख रहे थे कि जॉम्बीज के साथ एक बंदा भी था जो उतर के मारने लग गया। और यहाँ पे देख रहे हैं टीम थ्री जो है, टीम 23 और टीम थ्री जो है डॉक की तरफ उतरी, सकता है कुछ क्लोज रेंज फाइट। सो आइए देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे लूट के साथ ही देख रहे हैं इनके बंदे डाउन हो चुके हैं, बट डॉक्टर उठाना पड़ेगा। बट एनीवेज, डॉक्टर उठाने के चक्कर में यहाँ पे हो सकती है क्लोज रेंज फाइट। यहाँ पे देखने मिल रहा है कि पहाड़ी टीम जो है फाइट ले रही है, तो आइए देखते हैं। न्यूक्लियर प्लांट पे है अभी भी पहाड़ी टीम, इनके दो बंदे जो है गाइज रिवाइवल फ्लाइट में आ रहे हैं, और काफी इजीली बाकी सारी टीमों को यहाँ से भगा दिया है इन्होंने। बाकी सारी टीम जो है निकल चुकी है, क्योंकि उनके एक या दो बंदे डाउन हो गए थे, और स्टार्टिंग में ही गाइज फाइट लेना बहुत मुश्किल होगा। यहाँ पे यूएनएम की टीम जो है गाइज, यूएनएम की टीम जो है फाइट ले रही है, तो आइए यूएनएम की टीम को देखते हैं कि किन से फाइट ले रही है। यूएनएम की टीम ऑलरेडी है डाउन है, और यहाँ पे देखने मिल रहा है कि फार्म पे है यूएनएम की टीम, और बहुत ही बढ़िया डाउन किया है यूएनएम की टीम ने। आप देख सकते हैं बंदे को ऊपर से, और लग रहा है यहाँ चार पांच टीम्स है गाइस। आप देख सकते हो कि टीम नंबर 8, टीम नंबर 15 और टीम नंबर 5, काफी सारे बंदे हैं यहाँ पे, और लग रहा है यहाँ सैंडविच हो सकता है। और यूएनएम की टीम के जो एक दो ही बंदे थे गाइस, बट डाउन हो चुके हैं। और यहाँ पे पता नहीं कि यूएनएम के सेकंड बंदे क्यों अकेले उतरे हैं काफी दूर, बट डजंट मेक सेंस, अकेला खेल रहे हैं, कस्टम सोलो वर्सेस स्क्वाड ही खेल लेते गाइस। बट एनीवेज, आइए देखते हैं वीकी जो टीम है, टीम नंबर 18 काफी सेफ है अभी स्टार्टिंग के लिए, तीन किल सिक्योर कर चुकी है अपनी अपनी टीम के लिए, और अभी फिलहाल यहाँ पे काउंटडाउन पे सेफ है। बट लेट्स गो टू अदर टीम्स। यूएनएम के ब्लेजी जो है उन्होंने आईसी दो बंदे नॉक कर दिए गाइस, यहाँ पे काफी हेल्थ डाउन है, मे बी रश हो सकता है इनपे, और अगर हो जाता है गाइस तो काफी डिफिकल्ट होगा। बट काफी बढ़िया खेले है यूएनएम की टीम, चार बंदे ऑलरेडी डाउन कर चुकी है। बट लेट्स गो बैक टू ईडी टीम, ईडी की टीम है जो यहाँ पे फाइट ले रही है, ये भी डुओ है गाइस, तो यहाँ पे देख रहे हैं फार्म पे ही फाइट हो रही है। कहा था मैंने कि तीन चार टीम जो है गाइस फार्म पे उतरी है, और यहाँ पे एक टीम का खात्मा हो चुका है गाइस, देख रहे हैं किलर पंडित जी मर चुके हैं यहाँ पे, और यहाँ पे डाल दिया है स्मोक ईडी जी ने, पता है कि इजीली किल कर सकते हैं। बट एनीवेज, यहाँ पे हेल्थ डाउन होते हुए और बहुत ही बढ़िया तरीके से AK-117 का क्लोज रेंज में इस्तेमाल करते हुए बंदे को गिरा दिया है अपने पैरों पे, और यहाँ पे हो सकता है थर्ड पार्टी गाइस, क्योंकि एक बंदा जो है टैंक के ऊपर बैठा है और इन्हें अभी तक पता नहीं है, स्नाइपिंग कर रहा है। बट यहाँ पे लगता है इनका किल, ईडी की टीम का किल जो है वो किसी और ने ले लिया है ऊपर जो बैठे है स्नाइपिंग करके, तो इनके हाथ वो किल नहीं आ पाया। और तीन टीम्स अभी भी गाइस यहाँ पे है जो फार्म पे, तीनों टीम्स के बंदे हैं जो इजीली सेफ खेल रहे हैं। देख रहे हैं टीम 25 जो है वो भी फार्म के आसपास से गुजर रही है, नहीं बट सीम्स लाइक टीम 25 काफी सिक्योर है, सेफ है, क्योंकि इनके आसपास कोई नहीं है। और सकूरा पे लैंड कर चुके हैं गाइस, तो आइए चलते हैं, वेट कर रहे हैं। 39 बंदे हैं गाइस, हाफ लॉबी ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है कि वी की जो टीम है दोनों ही बंदे बीबी ने नॉक कर दिया है, और बीबी ने दोनों ही बंदों को किल कर दिया है, बहुत ही बढ़िया इसी के साथ प्रदर्शन बीबी का। बट देखते हैं बीबी नाइन जो है काफी बढ़िया गेम खेला है बीबी नाइन ने, और यहाँ पे बीबी नाइन रिवाइव दे रहे हैं अपने टीम मेट को।
तो बीबी नाइन जो है हीट पे है, जोन में है, काफी सिक्योर है. देख रहे हैं बहुत सारी टीम जो है फार्म और बस स्टेशन के आसपास है. गाइस आइए चलते हैं टीम नंबर फोर की तरफ. चारों ही बंदों के साथ अभी भी सिक्योर है, सेफ है और लग रहा है यहाँ पे मे बी क्लोज रेंज हो सकता है टीम नंबर फोर का थ्री के साथ, क्योंकि यहां देखने मिल रहा है कि जो बंदे है जस्ट रिवाइव होके आए गाइस, बट इनपे कुछ नहीं. ओके इन पे है गन गाइस, बट लेट्स सी क्या ये स्पॉट कर चुके हैं और बंदा मार पाते हैं. और यहाँ पे देख लिया है टीम नंबर थ्री को, और यहाँ पे देख सकते हो आप कि टीम नंबर थ्री के एक बंदे डाउन हो चुके हैं. काफी अलग उतरे थे गाइस ये, बट लेट्स गो बैक. 32 बंदे बचे हैं गाइस आउट ऑफ 88, तो लेट्स गो बैक टू टीम नंबर फोर, क्योंकि टीम नंबर फोर की होगी है फाइट गाइस. और यहाँ पे टीम नंबर फोर की फाइट हो चुकी है. टीम नंबर फोर ने दो बंदे डाउन कर दिए हैं ऑलरेडी, और यहाँ पे पहाड़ी जी है जो नॉक होते हुए. आइए हम ट्राई करते हैं. थर्ड पार्टी हो गया है गाइज इनके साथ, क्योंकि दो टीम फ्लटर थी और पीछे से टीम 25 ने जो है अटैक कर दिया है. हम टीम 25 के बंदों को देखते हैं. यहाँ पे हो रही है क्लोज फाइट. लेट्स सी यहाँ पे टीम नंबर फोर के काफी बंदे डाउन है, लगता है डाउन हो सकते हैं या नहीं पता नहीं, बट बहुत ही बढ़िया स्पॉट नहीं कर पाए स्लैम. और यहाँ पे पूरी ही टीम गाइज खत्म हो गई है. बहुत ही बढ़िया गेम प्ले और गेम प्रदर्शन रहा है टीम सेवन की तरफ से. काफी सारे बंदे इनके जो है अभी डाउन है गाइज, तो ट्राई कर रहे हैं रिवाइव करने का. और यहाँ पे देख रहे हैं गाइज कि निक्टो ने किसी को डाउन कर दिया है यहाँ पे, तो निक्टो ने काफी बढ़िया तरीके से किल खत्म करते हुए गेम ओवर कर दिया दूसरी टीम का. और यहाँ पे निक्टो जो है 9 किल्स के साथ निक्टो की टीम बहुत ही बढ़िया खेल रही है. यहाँ पे हो सकता है कि और एक टीम जो है थर्ड पार्टी करने आ गई है गाइस, टीम 16. तो आइए हम देखते हैं कि टीम 16 और टीम 7 में कैसी फाइट होती है. यहाँ पे स्पॉट कर लिया है निक्टो ने और लूट रहे थे लेट के, लेकिन काफी लेट हो गए गाइस. अब रिवाइवल फ्लाइट में ही आना पड़ेगा इन्हें. तो बहुत ही बढ़िया तरीके से निक्टो रश मारते हुए टीम 16 के ऊपर. एक बंदा ऑलरेडी डाउन है गाइस और एक बंदा बचा है. और निक्टो बहुत ही सही जा रहे हैं गाइस, क्योंकि इन्होंने स्पॉट कर लिया है बंदा कहाँ पे है. एंड वी कैन सी दैट निक्टो इज गोइंग टू रश टीम 16 अलोन. सीम्स लाइक निक्टो कुडंट रिमूव हिज गन एट द सेम टाइम. बहुत ही बढ़िया तरीके से निक्टो ने एक बंदा डाउन कर दिया है, बट निक्टो को पीछे से एक बंदे ने ऑलरेडी खत्म कर दिया है. तो इसके साथ काफी सारी टीम जो है बस स्टेशन के कॉर्नर पे फाइट ले रही है, तो थर्ड पार्टी हो सकती है गाइस. बट एनीवेज यहाँ पे रश देखने मिल रहा है हमें लेफ्ट में रश, और गलत डिसीजन यहाँ पे बंदे राइट में थे. बट यहाँ पे देख रहा है कि टीम निक्टो की जो टीम है काफी सारी किल सिक्योर कर चुकी थी, बट यहाँ पे हो चुकी है डाउन. बट एनीवेज गाइस लेट्स गो बैक, चेक करते हैं टीम 14 कहाँ पे है गाइज. काफी दूर है टीम 14 जोन से और ट्राई कर रहे हैं जोन से अंदर आने का, बट देखते हैं टीम 1 के जो बंदे हैं गाइज. लग रहा है टीम 2 के दो ही बंदे बच्चे हैं, बट या आई थिंक दे वर प्लेइंग डुओ. बट एक किल्स के साथ अभी भी काफी सिक्योर है बस स्टेशन के पहाड़ पे. तो 19 बंदे बचे हैं गाइस, तो इसी के साथ देखते हैं टीम 10 को एडवांटेज काफी है यहाँ पे गाइस. टीम 10 के जो चार बंदे हैं गाइस चारों ही जिंदा है अभी, और बाकी सारी टीम्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो बाकी सारी टीम्स में एक या दो बंदे हैं गाइस. लगता है वेट कर रहा है सही मौके का. 5 किल्स सिक्योर कर लिया है यहाँ वीप की टीम ने. सो चलते हैं गाइस टीम 14 की तरफ. टीम 14 जो है हवे में है अभी, काफी एयरबॉर्न का इस्तेमाल कर रहे हैं. बंदों को स्पॉट कर लिया है गाइज इन्होंने चॉपर में, और शायद नहीं ले पाएंगे शॉट क्योंकि इन पे नहीं होगा एफएचजे. और यहाँ पे देख रहे हैं कि अलग ही टीम आ चुकी है इनके आसपास, बहुत सारी टीम घूम रही है. टीम 25 जो है एयरबॉर्न लेके उड़ चुकी है गाइज, तो बहुत ही बढ़िया. चलते हैं दूसरी टीम्स की तरफ गाइज. सो लेट्स गो बैक, देखते हैं टीम 3 जो है क्या कर रही है. टीम 3 जो है लॉन्च बेस पे अभी भी लूट रही है गाइस.
जीरो किल्स के साथ पता नहीं टीम टू क्या करना चाहती है, बट काफी सेफ खेल रही है, फाइट लेना ही नहीं चाहती। शायद इनका अंदाजा है कि ये गेम जीतने के लिए ट्राई करेंगे, बट लेट्स सी क्या ये ड्यूओ वर्सेस स्क्वाड क्लच कर पाएंगे या विथ अदर टीम्स फाइट ले पाएंगे एंड में। कितना ही सारा लूट रही है ये टीम, बट लेट्स गो बैक टू टीम नंबर 9 गाइस। सो टीम नंबर 9 जो है जोन के बाहर है, ट्राई कर रहे हैं जोन में रीच करने का। यहाँ पे चॉपर उठा लिया है, बट तीन बंदे हैं इनके टीम में गाइस। और यहाँ पे देख रहे हैं कि टीम 19 के इलियास जो है उन्होंने फाइट ले लिया ड्रॉप पे, और यहाँ पे जो है फाइट ले लिए गाइस इलियास ने बहुत बढ़िया। एक बंदा डाउन कर दिया है इलियास ने, बट यहाँ पे गाइस हो सकती है कि टीम 16 और 25 के बंदे उनको स्पॉट कर ले। बट आइए देखते हैं, जो बंदे हैं काफी सेफ कर रहे हैं, ट्रैप मास्टर यूज करके वेयरहाउस के अंदर है गाइस। सो काफी जो है सेफ खेल रहे हैं अभी स्टार्टिंग के लिए, बट लेट्स सी इफ टीम 16 कैन क्लच 1 vs 4 आउट। और काफी सेफ खेल रहे हैं, मे बी ट्राई कर रहे हैं कि जीत जाए, बट यहाँ पे शायद स्पॉट कर लिया है इनको, क्योंकि आवाज आ रही है हमें ऊपर से। तो मेरे को लग रहा है टीम 16 के फुटस्टेप्स को इन्होंने कर लिया है स्पॉट, और ट्रैप को भी कर लिया है स्पॉट, ट्रैप फोड़ दिया है। आप देख सकते हैं कैसे बहुत ही स्मार्ट मूव था यहाँ पे, और लग रहा है काफी सेफ खेलेंगे, बट लेट्स सी हाउ इट गोज। और यहाँ पे स्पॉट कर लिया था और पॉइंट लेने के लिए आ गए हैं, और ये ड्रॉप शॉट लेने का ट्राई किया है टीम 16 ने, बट कहते हैं ना कि नंबर ज्यादा हो तो कुछ नहीं कर सकते। आगोरी ने किल सिक्योर कर लिया है, बहुत ही बढ़िया। और यहाँ पे देख रहे हैं टीम 14 जो है इन्होंने कर लिया है टीम 18 को स्पॉट, तो मे बी इन लोग कर सकते हैं रश, बट लेट्स सी। यहाँ पे टीम 14 जो है ट्राई कर रही है बंदों को स्पॉट करने का, यहाँ पे वेट कर रही है, और लग रहा है यहाँ पे हो सकती है फाइट, बट मे बी टीम 14 ने मूव कर लिया है, मे बी देख लिया होगा चार बंदे हैं एक साथ। और यहाँ पे टीम आगोरी वी के टीम के आगोरी जो है वो डाउन हो चुके हैं गाइस। सो यहाँ पे स्मोक बॉम्बर डाल दिया है, और पता नहीं क्या होगा अभी देखते हैं। तो इसी के साथ दूसरी टीम भी आ चुकी है गाइस, कैप के जो बंदे हैं वो भी अभी लैंड कर रहे हैं, बट एनीवेज यहाँ पे लग रहा है थर्ड पार्टी हो सकता है। और अभिजीत को लाई काफी बढ़िया सेफ हुए अभिजीत, क्योंकि स्मोक बॉम्बर ने देख लिया था, बट पीछे से उनका थर्ड पार्टी हो गया गाइस। टीम नंबर 9 जो है वो अभी आ चुकी है गाइज, लगता है रश करेंगे, बट बहुत ही क्लोज रेंज है। आइए 14 नंबर के फिस्ट को देखते हैं, काफी क्लोज नॉक हुए हैं यहाँ पे और किल हो चुके हैं काफी। तो टीम 14 के जो है गाइज एक बंदे बचे हुए हैं जो किल हाउस में अभी फिलहाल काम कर रहे हैं, बट लेट्स गो बैक टू टीम वी। नंबर्स में काफी ज्यादा है, चांसेस ज्यादा है इनके जीतने के आज, तो देखते हैं। पूरी जगह ट्रैप बिछा के रखा है, बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटजी यूज की है, ताकि अगर रश हो तो उल्टा यू नो एनिमीज ही नॉक हो जाए। तो बहुत ही बढ़िया टीम वी का यहाँ पे देखने मिल रहा है प्रदर्शन आपको, बट लेट्स गो बैक टू टीम नंबर 2 जो जोन की तरफ बढ़ रहे हैं काफी। और देख सकते हैं जोन के अंदर घुसने का ट्राई करेंगे, यहाँ पे दो बंदे जो है जोन टू जोन कॉर्नर टू कॉर्नर खेल रहे हैं। क्या स्ट्रेटजी रहेगी, मे बी स्नाइपर लेके स्पॉट करने का ट्राई कर रहे हैं बंदों को, बट अभी तक मे बी स्पॉट नहीं हुए, बट लेट्स सी हाउ इट गोज। सो यहाँ पे मैं ट्राई करूंगा कि एफपीपी व्यू दूं आपको। तो यहाँ पे टीम नंबर 2 ने स्पॉट कर लिया है चॉपर को, और बंदा कूद चुका है चॉपर से, बट यहाँ पे देख रहे हैं कि दो बंदे जो है गाइस डाउन हो चुके हैं। सो लेट्स गो बैक टू टीम नंबर 16, यहाँ लग रहा है क्लोज फाइट होने वाली है, और इनके जो एक बंदे है जो गाइस डाउन हो चुके हैं गाइस। यहाँ पे एक बंदा जो है गाइस ट्रैप में फंस चुका है, मे बी हो सकता है डाउन, बट लेट्स सी हाउ इट गोज। तो यहाँ पे स्पॉट कर लिया था बंदे को, और बहुत ही बढ़िया एमजे ने एक बंदा डाउन कर दिया है टीम नंबर 9 का। तो यहाँ पे आगोरी को पढ़ते हुए बहुत सही टाइम पे अंदर आ चुके हैं आगोरी, बट अभी तक इन्होंने देखा नहीं है कि बंदा यहाँ पे है, और यहाँ पे निंजा यूज कर लिया है बंदे ने, और आगोरी अभी तक स्पॉट नहीं कर पाए बंदे को, उनके सामने से निंजा यूज किया है बंदों ने, बट एनीवेज आगोरी जो है वो डाउन हो चुके हैं गाइस। यहाँ पे हो चुका है टीम बी के दो बंदे डाउन हो चुके हैं गाइस, और यहाँ पे XOD ने स्पॉट कर लिया बंदे को, मे भी बंदा डिस्कनेक्टेड है, बंदा मूव नहीं कर रहा था कैप की टीम का, बट बहुत ही बढ़िया किल सिक्योर किया है
तो बहुत यूनिक गेम प्ले देखने मिल रहा है यहाँ पे आपको टीम 9 और टीम 18 की तरफ से। सो टीम 9 और 18 की तरफ से आप देख रहे हो कि टीम 18 के एक बंदे जो है रिवाइव फ्लाइट में आई है और टीम 9 के भी जो एक बंदे हैं वो रिवाइव फ्लाइट में आए हैं। बट आइए देख रहे हैं कि टीम 18 के जो ऑल राइट तो यहाँ पे तीन बंदे डाउन हो चुके हैं गाइस, देखने मिल रहा है आपको बहुत ही बढ़िया गेम प्ले टीम 9 का। तीनों ने काफी बढ़िया खेला है और काफी बढ़िया रश मारा है। तो आप देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पे बहुत बढ़िया खेला है टीम 9 ने और पूरी स्क्वाड को धूल चढ़ा दी। बट देखते हैं गाइस कितने बंदे काफी बचे हैं अभी। सो लेट्स गो एंड सी हाउ मेनी पीपल आर लेफ्ट गाइस। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि टीम 9 ने टीम 8 जो है काफी तेज खेली और यहाँ पे नॉक हो चुके हैं टीम 8 क्योंकि इनको पड़ चुकी है स्नाइपर। बहुत ही बढ़िया स्नाइपर किया है टीम नंबर 2 ने, जो बिल्कुल ही रश नहीं मार रही, काफी दूर से खेल रही और किल काफी बढ़िया तरीके से सिक्योर किया है। दूसरा बंदा डाउन कर दिया है स्नाइपर से गाइस। मैं ट्राई करूंगा आपको एफपीपी व्यू देने का। बहुत ही बढ़िया लोकस चलाया है इन्होंने और यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से 2 किल निकाल लिया है द नूबी एशियन ने। तो बहुत ही बढ़िया गेम प्ले रहा है नूबी एशियन का। बट आइए देखते हैं वी अभिजीत कुछ कर पाते हैं। तीन बंदे इनके डाउन है, 2 बंदों को रिवाइव दे दिया है इन्होंने ऑलरेडी और जोन में ट्राई कर रहे हैं निकलने की। तो लेट्स सी हाउ इट गोज। सो यहाँ पे देख रहे हैं गाइस जो टीम 9 है वो तीनों ही बंदे डाउन हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया गेम प्ले था, काफी सेफ खेल रहे थे और इसी के साथ देख रहे हैं स्मोक बॉम्बर का बहुत ही बढ़िया यूज किया है। और यहाँ लग रहा है 2 बंदे रिवाइवल फ्लाइट में आएंगे टीम 18 के। तो लेट्स सी गाइस क्या होता है। यहाँ पे ऑलरेडी फाइट हो रही है गाइस किल हाउस में। फिफ्थ ने डाउन कर दिया है केटी ब्रेकर को। तो यहाँ पे टीम 2 के सिर्फ एक ही बंदे बचे हुए हैं गाइस और बहुत ही कम हेल्थ के साथ यहाँ पे एडी लगा रहे हैं सेफली और बहुत ही बढ़िया स्नाइपिंग की है दोनों ही डुओ ने। 7 किल्स ऑलरेडी सिक्योर कर लिया है अपने लिए। लेट्स गो बैक, देखते हैं वीके जो तीन बंदे हैं गाइस वो वापस आ चुके हैं और यहाँ पे मे बी इन्हें पता है कि नीचे है बट उन लोग रश नहीं कर रहे क्योंकि उनके पास वेस्ट या लूट नहीं है। बट काफी बढ़िया देखने मिल रहा है गेम में आपको कि सिर्फ 5 बंदे बचे हुए हैं। वी के टीम के पास काफी बढ़िया एडवांटेज है गाइस क्योंकि सोलो सोलो जो बंदे हैं एक एक बचे हुए हैं दूसरे टीम के। और यहाँ पे फिस्ट के जो बंदे हैं आ चुके हैं नेक्स्ट में और देख रहे हैं मे बी रश हो सकता है फिस्ट पे। बट बहुत ही बढ़िया तरीके से फिस्ट ने कर दिया है नॉक आगोरी को और लग रहा है कि किल सिक्योर कर लिया है बहुत बढ़िया तरीके से। सो बट आइए देखते हैं यहाँ पे फाइट हो पाती है और लग रहा है थर्ड पार्टी हो जाएगी। बट फिस्ट जो है काफी बढ़िया बेटी के साथ कवर में है अभी फिलहाल, हेल्थ लगाते हुए रश नहीं मार रहे, लगता है सैंडविच हो सकते हैं कर दिया है आगोरी का कोई सिक्योर और यहाँ पे टीम डाउन हो चुकी है। अभी आप देखने मिल रहे हैं यहाँ पे तो यहाँ पे ऑलरेडी फाइट हो रही है और बहुत ही बढ़िया तरीके से वी टीम जो है वो वाइप आउट कर चुकी है सबको और काफी बढ़िया गेम प्ले देखने मिला। सो एनीवेज गाइस यहाँ पे आपको बहुत ही बढ़िया गेम प्ले देखने मिला है। सो लेट्स सी वी की टीम ने बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन दिया है। सो इसी के साथ आज का कस्टम मैच जो है गाइस वो यहीं पे समाप्त होता है और हम आपको फिर से दोबारा मिलेंगे कल है एक नए कस्टम मैच के साथ। बट आई थिंक गाइस और एक कस्टम मैच जो है वो शुरू होने वाला है जो वी क्लैन की तरफ से है तो हम उसे भी लाइव स्ट्रीम करेंगे। काफी क्लैंस के लिए हम लाइव स्ट्रीम करते हैं तो अगर आपकी क्लैंस है अगर और चाहती है कि लाइव स्ट्रीम हो तो प्लीज आप यू नो हमें इनवाइट कर सकते हैं और हम आपके टूर्नामेंट्स और लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं टूर्नामेंट्स और गेम्स को। सो इसी के साथ बहुत ही बढ़िया गेम प्ले देखने मिला है आपको गाइस। मुझे स्कोर बोर्ड नहीं आया है बट एनीवेज 7 मिनट में एक नया लॉबी बनेगा गाइस 8 बजे और इसी के साथ यू कैन सी विल क्रिएट अ न्यू कस्टम रूम एंड आई विल पेस्ट द कस्टम रूम लिंक इन द चैट एज वेल। सो स्टे देयर स्टे ट्यून्ड एंड विल बी बैक इन 5 to 10 मिनट्स। थैंक यू सो मच।